बालेश्वर जिला नीलगिरी जंगलरू पुणी एक हाथी छुआर मृतदेह सोमवार दिन उद्धार करा जायछि। रक्तहीनता कारणरू हाथी छुआर मृत्यु होइतिबा वन विभाग सूचना देछि। मिलिथिबा सूचना अनुसार नीलगिरी रेंज कुलडिहा अभयारण्य अधीन खुमकुटଠାରେ एक 10 वर्षर हाथी छुआर मृतदेह पड़िथिबा देखिबाकु मिलिथिला। सबुज बाहिनी दल जंगल रे पेट्रोलिंग करुथिबा बेले एही मृत हाथी छुआकु देखिबाकु पाइथिले। एने सेमाने रेंजर लक्ष्मण कुमार प्रधान को खबर देथिले। रेंजर नेतृत्व में वन विभाग कर्मचारी खुमकुट ठारे पहुंची हाथी छुआर मृतदेह उद्धार करथिले। मृत हाथी छुआर बयस 10 वर्ष हेबो बोली रेंजर श्री प्रधान कहिसंती। तेबे हाथी छुआकु रक्तहीनता रोग होइतिबा बेले वन विभाग पक्षरु ताकु चिकित्सित करा जाउतला बोली रेंजर कहिसंती। वन कर्मचारी माने घटनास्थल में पहुंची हाथी छुआर मृतदेह उद्धार करने सह व्यवच्छेद पई पठाइथिबा जणा पड़िछि। व्यवच्छेद रिपोर्ट आसिले मृत्युर प्रकृत कारण जना पड़िबो बोली वन विभाग सूचना दैछि। ये हाथीटा आमे 2 दिन तले ताकू डिटेक्ट कलु खेमकोट डैम तले से पानी पीया पे आसला এবং पानी पी जिबा बेले से ता चालिबा टिके माने भल नथला पेंगे पेंगे चालुतला सेतमे आमे संगे संगे खबर कलु हमर आरसीसीएफ ऑफिस रु भीएस आसले गतकाली आमे तांको दिनसारा ट्रैकिंग कलु ट्रैकिंग कर साला परे जंगल भितरे ताको पहाड़ ऊपर थिला ताको डिटेक्ट कलु एवं ताको जतिक समय ता पछ पछ आमे चालिलु से चालिबार ता बध से कष्ट अनुभव करतला सेतु संध्या बेले आमे फेरिकी लोकंको आमे सेठी जगेलु हमर स्टाफ माने रात्रि जब जगेले पूरा आज भोर भोर से हाथी पुणी पानी पाखक आसला पानी पीकी से आउ उठी पार्लानी से पानी रे पड़गला आम पाखक नहीं आसलु नहीं आसला संगे संगे आम एठू भी लोकाल विभीओ को सांगे नेलु एवं से समय भितर बारिपदर आसिक पहुंची आम जो भीएस आरसीएफ ऑफिस ट्रिटमेंट आरंभ कराला से जो मेडिसिन सब लिखी आम सब नहीं सब सलाइन दिगला ट्रिटमेंट आरंभ कराला तापर आम अनुभव कलु से जो निश्वास प्रश्वास दबार टी कष्ट अनुभव करला भल पोजिशन को आसला भाई देखलु कि आधा घंटे भितर से हाथी से मरीगला जहाँ डाक्तर कह अनुसार देहरे आज रक्त ना सब आड़े धड़ा हो जाए एनीमिया रु से मृत्युवरण कर देखलु तार सब पार्ट गुड़ाक अर्गान कलेक्शन कराला कौन रक्त ना सब क्लड ब्रेन भी क्लड हो जाए तेणु से एनीमिया मरीज बोली कहवा अनुसार मरीज आम जानू। लाइफ सेविंग